दोस्तों ये है एम्ब्रोडिलियस सिरप, एम्ब्रोक्साल और साल्बुटामॉल के साथ आता है, अरिस्टो का आता है। इसके प्राइस की बात करें दोस्तों 33 रुपये के आसपास पड़ जाएगा। 100 ml का सिरप है। अगर बहुत ज़्यादा आपको कफ बन रही है, खांसी आ रही है, गला आपका साफ़ नहीं रहता है, सांस फूल रही है, अस्थमा की बीमारी है, तो ऐसे में इस सिरप का यूज़ आप 10 ml सुबह में, दोपहर में और रात में करते हैं तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। और अरिस्टो का आता है, एक पेटेंट फार्मा है और कास्टली, बहुत महंगा नहीं है, आपको मिल जाएगा मेडिकल स्टोर पर आसानी से। आपको अगर बहुत ज़्यादा कफ बन रही है तो उसमें दोस्तों बहुत ही अच्छा काम करता है एम्ब्रोडिलियस सिरप, तो आप एक बार इसका यूज़ ज़रूर करें।